अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये घरेलू नुस्खा है, होम रेमेडी। अगर आपको खांसी आती है, ज़ुकाम होता है, फ्लू है, रेशा है, बलगम है, छींकें बहुत आती हैं, गले में ख़राश है और सांस नहीं आती बच्चों को रेशे से, तो ये आप लोगों के लिए है। इसको बनाएं, बना कर स्टोर कर लें। जब आपको ये अलामत ज़ाहिर हों, आप इस्तेमाल करें। बच्चों को बहुत थोड़ा सा फिंगर पर लगा के चटाएं, छोटे बच्चों को, साल तक के बच्चों को। उससे बड़े बच्चों को उससे ज़रा ज़्यादा दें। बड़े लोग जो हैं वो ज़रा हाफ़ चम्मच ले लें। इसका कोई पाबंदी नहीं है कि इस वक्त खानी, जब मर्ज़ी खाएं, रात में खाएं, सुबह में खाएं, दोपहर में खाएं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है सेहत के लिए। इसको आप ज़रूर आज़मा के देखें और मुझे दुआ दें। ये जब बच्चों में खांसी शुरू हो जाए, छींकें आनी शुरू हो जाए, तो आप ये ज़रूर दें। बड़ों बूढ़ों को भी दें, जिसको भी चाहे दें। जब ख़राश शुरू हो जाए गले में और रेशा ज़्यादा हो जाए और खांसी ना आती हो, रेशे की वजह से सांस ना आ रही हो, बच्चों को ज़रूर दें। ये बहुत जल्दी, बड़ी देर पर आराम आता है इससे, और बहुत जल्दी आराम आ जाता है। इसमें हमने लेनी है जी मलट्ठी, 2 टेबल स्पून मलट्ठी का पाउडर। मलट्ठी को पीस के पाउडर बना दें, 2 टेबल स्पून लेना मलट्ठी का पाउडर। और जिंजर भी पीस लें, जिंजर, ड्राई जिंजर जो है, सूंड जिसे हम कहते हैं, और वो भी 2 टेबल स्पून लेने हैं, 2 चम्मच बड़े चावल वाले। और ये पाउडर लेना है, और 25-30 ब्लैक पेपर, काली मिर्चें, इसका भी पाउडर बना रही। ये तीनों पाउडर आपने मिक्स कर लेनी है बाउल में। और इसमें हमने शहद डालना, हनी, ये हाफ़ कप हनी डालें और मिक्स करना है। इससे आपको बहुत आराम आएगा, आप याद करेंगे। इसको हाफ़ कप इसमें मिक्स करें। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है, इसको आप ज़रूर आज़मा के देखें। मैंने बहुत ज़्यादा आज़माया है इसको, और ये बहुत अच्छी है। आप इसको स्टोर कर सकते हैं। और इसमें आपने हाफ़ कप शहद डालना है, डाल के मिक्स कर लेना। मिक्स करके तो फिर आपने रख देना इसको। इसकी कोई पाबंदी नहीं, आप उसी वक्त खाएं, जब मर्ज़ी इस्तेमाल करें। बच्चों को, अपने बूढ़ों को, बुज़ुर्गों को भी दे सकते हैं, आप नौजवान भी ले सकते हैं। इसमें कोई पाबंदी नहीं है। इसको ये नहीं कि पानी के साथ खाना, दूध के साथ नहीं, जैसे मर्ज़ी खाएं। आप चाटें बेशक इसको, और मुझे दुआएं दें। इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत जल्द आराम आएगा इससे, और बहुत ही सुकून मिलेगा। आप आज़मा के देखें और इंशाल्लाह आप लोगों को फ़ायदा होगा। मेरे लिए दुआ करें। हाँ, अल्लाह जी, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।